हेलो एवरीवन, मेरे चैनल में आपका वेलकम है। आज हम बात करेंगे सूखी खांसी के बारे में और गीली खांसी के बारे में। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। किसी भी पेशेंट को खांसी आती है और ये जो खांसी आती है ये सोच सकते हैं आप कि जो पेशेंट है उसको कोई ना कोई प्रॉब्लम हो रही है, जिस वजह से पेशेंट को खांसी होना स्टार्ट हो रही है। चाहे वो आप देख सकते हैं पेशेंट को ट्यूबरक्लोसिस हो, टीबी की प्रॉब्लम हो, टीबी की बीमारी हो, या फिर आप देखेंगे लंग्स में बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन हो, निमोनिया हो, पेशेंट को पेट की प्रॉब्लम हो। ये सारी प्रॉब्लम को लेके पेशेंट को खांसी आना स्टार्ट हो जाती है। या फिर देखेंगे जो पेशेंट है, पेशेंट की लीवर में प्रॉब्लम हो, लीवर की कोई प्रॉब्लम हो रही है पेशेंट को, और जो प्रॉब्लम कंटिन्यू बनी है और कई महीनों से बनी है, ये सारी प्रॉब्लम देखने को मिलती है। जब किसी पेशेंट को खांसी आना स्टार्ट होती है तो आप ये सोच सकते हैं कि ये जो पेशेंट है इसको कोई ना कोई प्रॉब्लम हो रही है। इसके लंग्स में प्रॉब्लम हो रही है, या फिर लीवर में हो रही है, या फिर इसके स्टमक में प्रॉब्लम हो रही है। आप ऐसा सोच सकते हैं जिसके वजह से पेशेंट को खांसी होना स्टार्ट हो रही है। तो इस कंडीशन में आप इसको इग्नोर ना करें और अपना ट्रीटमेंट ज़रूर करवाएं, क्योंकि खांसी जब किसी पेशेंट को कोई डिसीज़ होना स्टार्ट होती है या कोई बैक्टीरियल जो इन्फेक्शन होता है स्टार्ट होता है होना, तो उसको आप देखेंगे कि खांसी होना स्टार्ट हो जाती है। पेशेंट को पहले कम खांसी आएगी, फिर धीरे धीरे ज़्यादा खांसी आएगी। खांसी भी आप कह सकते हैं दो टाइप की होती है, एक गीली खांसी होती है और एक कह सकते हैं कि सूखी खांसी होती है। तो जो गीली खांसी होती है, तो गीली खांसी में जो पेशेंट है उसको कफ आता है। जब पेशेंट खांसता है तो उसको बहुत ज़्यादा कफ आता है, और जब कफ आता है तो कई बार देखेंगे कफ के साथ तो कफ का कलर है वो भी चेंज हो जाता है, कभी रेड हो जाता है, कभी येलोइश हो जाता है। ये सारे कलर पेशेंट को देखने को मिलते हैं। और कंटिन्यू खांसी आती है और पेशेंट को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, सांस लेने में प्रॉब्लम होती है। ये समस्या पेशेंट को झेलनी पड़ती है। और सूखी खांसी में क्या होता है कि जो पेशेंट है उसका जो कफ है बहुत ज़्यादा थिक होता है, बहुत ज़्यादा मोटा होता है, जिसके कारण क्या होता है कि जब पेशेंट खांसता है तो सोचता है कि उसका जो कफ है बाहर निकल जाए, लेकिन उसका जो कफ है बाहर नहीं निकलता। बहुत कोशिश करता है कि उसका कफ बाहर निकले, उसको ऐसा लगता है कि उसका जो कफ है उसके जो गला है उसके गले में अटका हुआ है, तो बहुत वो खांसने की कोशिश करता है, खांस के उसको निकालने की कोशिश करता है, लेकिन नहीं निकलता। उसके गले में हमेशा चुभन बनी रहती है, सांस लेने में प्रॉब्लम होती है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, साथ में चेस्ट पेन आपको देखने को मिलेगा। तो ये सारी प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो इसके लिए मैं आपको मेडिसिन बता देती हूँ कि आपको कौन सी मेडिसिन लेनी है। जो फर्स्ट मेडिसिन लेनी है वो आपको लेनी है इपीकॉक। इपीकॉक क्या करेगा कि किसी पेशेंट को खांसी आ रही है और बहुत ज़्यादा खांसी आ रही है और सूखी खांसी आ रही है, सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही है, उसके साथ पेशेंट को फीवर आ रहा है, बहुत ज़्यादा वीकनेस हो गई है, वॉमिटिंग हो रही है पेशेंट को, जो वॉमिटिंग हो रही कंटिन्यू हो रही है, साथ में देखेंगे पेशेंट को हेडेक हो रही है, बहुत ज़्यादा तेज़ हेडेक हो रही है, हाथ पैर में दर्द हो रहा है और खांसी कंटिन्यू बनी है, चेस्ट पेन है, गले में ऐसा लग रहा है पेशेंट को जैसे कुछ अटका हुआ है। ये सारी प्रॉब्लम पेशेंट को हो रही है। और साथ में पेशेंट को आवाज़ आ रही है, पेशेंट जैसे खांसता है तो बहुत खर खर की आवाज़ आती है, साइंस की आवाज़ आती है, गड़गड़ाहट की आवाज़ आ रही है पेशेंट जब खांस रहा है। ये सारी प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। तो उस कंडीशन में आप इपीकॉक मेडिसिन देंगे 30 पोटेंसी में, तो पेशेंट को बहुत अच्छा रिलीफ मिलेगा। ये जो मेडिसिन आपको दिन में 3 बार देना है, मॉर्निंग, आफ्टरनून और नाइट में देना है। आप देखेंगे जैसे पेशेंट ये मेडिसिन लेना स्टार्ट करेगा तो 3 से 4 दिन में आपको काफ़ी फ़र्क नज़र आएगा। बाकी तो आपको 1 से 2 दिन में फ़र्क नज़र आएगा, बाकी मैंने आपको 3 से 4 दिन बोल दी हूँ। जो नेक्स्ट मेडिसिन लेनी है वो लेनी है आपको बेलाडोना। जो बेलाडोना लेंगे तो जब पेशेंट को बुखार आ रहा है तो पेशेंट का बुखार पूरी तरह से चला जाएगा। अब पेशेंट के सिर में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है तो पेशेंट के सिर का दर्द चला जाएगा। फीवर आ रहा है तो फीवर जो आ रहा है बहुत टेम्परेचर उसका हाई है तो वो भी बहुत आसानी से चला जाएगा। खांसी आ रही है, जो खांसी आ रही है बहुत ज़्यादा पेशेंट की जो नोज़ है, नोज़ से बहुत ज़्यादा म्यूकस निकल रहा है और कंटिन्यू खांसी आ रही है। ये सारी प्रॉब्लम पेशेंट को देखने को मिल रही है। चेहरा एकदम लाल नज़र आ रहा है पेशेंट का, और
प्रॉब्लम बहुत, जो पेशेंट है उसको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है, तो इस कंडीशन में आप बेलाडोना देंगे तो पेशेंट को बहुत अच्छा रिलीफ मिलेगा। जो पेशेंट खांसते खांसते एकदम थक जाता है, पेशेंट ज़्यादा नहीं चल पाता है और पेशेंट ना सही से सो पाता है ना बैठ पाता है, जब खांसता है तो उसको बहुत बेचैन रहता है और साथ में बहुत ज़्यादा सांस फूलती है, तो ये सारी जो प्रॉब्लम है पेशेंट की चली जाएगी। तो आप बेलाडोना 30 पोटेंसी दिन में 3 बार मॉर्निंग, आफ्टरनून और नाइट में लेना है इसको। मॉर्निंग में खाली पेट, दिन में खाना खाने के 1 घंटे बाद और नाइट में खाना खाने के 1 घंटे बाद 2 ड्रॉप लेना है इसको। जो थर्ड मेडिसिन लेनी है वो आपको लेनी है जस्टिसिया मदर टिंचर में लेना है। ये आप लेंगे तो आप देखें जिस पेशेंट को गीली खांसी आती है और उसके साथ जो म्यूकस निकलता है, जो कफ निकलता है पेशेंट का, तो कफ में देखेंगे कलर चेंज हो जाता है, कफ का रेड निकलता है, या फिर देखेंगे जो कफ निकल रहा है उसके साथ ब्लड निकल रहा है, या फिर कफ के साथ आप देखें येलोइश कलर का कफ निकल रहा है। ये सारी प्रॉब्लम आपको देखने को मिल रही है और साथ में पेशेंट को बहुत ज़्यादा सीटी जैसे आवाज़ आ रही है, साई साई की आवाज़ आ रही है और प्रॉब्लम जो है कंटिन्यू बनी हुई है। पेशेंट को सांस लेने बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है, ब्रोंकाइटिस, अस्थमा है पेशेंट को, तो आप जस्टिसिया मदर टिंचर लेंगे तो पेशेंट को बहुत अच्छा रिलीफ मिलेगा। पेशेंट की किसी भी प्रकार की खांसी हो पूरी तरह से चली जाएगी। तो जो मदर टिंचर आपको लेना है वो लेना है दिन में 3 बार लेना है, 15 से 20 बूंद लेना है हल्के गुनगुने पानी में, दिन में 3 बार लेना है। आप लेंगे तो आप देखेंगे आपको किसी भी प्रकार की खांसी हुई, 3 मेडिसिन लेंगे तो पूरी तरह से आपकी जो खांसी है चली जाएगी, चाहे वो ड्राई खांसी हो चाहे वो आपकी गीली खांसी हो, पूरी तरह से ठीक हो जाएगा। आपको बहुत जल्दी रिलीफ मिलेगा और जो आप इसको कंटिन्यू लेंगे तो आपकी जो खांसी है पूरी ख़त्म हो जाएगी, फिर आपको खांसी नहीं आएगी। लेकिन आपको ये जो मेडिसिन मैंने आपको बताई थोड़ा लॉन्ग टाइम तक लेना पड़ेगा, तो आप इसको लीजिए, फिर मुझे रिजल्ट बताइएगा कि आपको कैसा रिजल्ट मिला। बाकी इसका जो रिजल्ट है बहुत बेस्ट रिजल्ट है, पेशेंट को बहुत जल्दी आराम मिलता है, पेशेंट बहुत जल्दी ठीक हो जाता है, फिर बताता है कि मेरी जो खांसी थी काफ़ी टाइम से, लॉन्ग टाइम से आ रही थी लेकिन मेरी खांसी अब आना बंद हो गई है। तो ऐसे बहुत सारे पेशेंट आपको देखने को मिलते हैं। ये जो पेशेंट मेडिसिन लेते हैं पेशेंट तो बहुत जल्दी रिलीफ मिलता है पेशेंट को। तो आप ये मेडिसिन लीजिए, फिर आपको जो फ़र्क पड़ेगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसे लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच।